किसी को गर्दन का मसला है, कमर का मसला है, घुटने का मसला चल रहा है, एंकल का प्रॉब्लम है, उसके लिए इन सब जॉइंट्स पे, इन सब रीजन पे हम लोग एडजस्टमेंट करते हैं। स्पाइन को फिर दोबारा रीएडजस्ट करते हैं, वापस उसकी अपनी पोजीशन की तरफ लेकर आते हैं। यहाँ पर से शार्टिक नर्व आती है, ये नर्व सारी टांग तक जाती है, ठीक है, सारी टांग तक जाती है। तो यहाँ पर हमने इसको थ्रेड देना है। चल रहा है, ये किस चीज का चल रहा है? ये नी की स्पेस जिनकी रिड्यूस हो जाती है, खला की कमी आ जाती है। अक्सर लोग कहते हैं जी खला बढ़ गई है, कुछ एक्स्ट्रा में आता है ऐसे। आफ्टर 40 ये सिम्टम्स आते हैं और घुटने में बहुत ज़्यादा दर्द आता है लोगों को चलने फिरने में, तो उस सिलसिले में ये ट्रीटमेंट है।